अस्सलाम वालेकुम। आज हम सर्दियों की एक और सौगात बनाएंगे जो कि आजकल बहुत ज़रूरी है। ये वो टैबलेट्स हैं जो हमें अक्सर खुश्क मौसम है तो गले ख़राब हो रहे हैं और खांसी और ये चीज़ें आजकल बहुत मौसम में फैली हुई हैं। तो उसके लिए हम ऐसी टैबलेट जो हम चूसने के लिए अक्सर इस्तेमाल करते हैं वो हम बनाएंगे आज अपनी घर की। और जो है ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। इसके लिए मैंने आधा पाव अदरक ली है, उसको इस तरह के टुकड़ों में काट लिया है। इसके अंदर जाएगा 1 अदद नींबू, 8 अदद लौंगे हैं। अगर आपके पास लौंगों का पाउडर हो तो 1/4 टीस्पून पाउडर जाएगा। 1 कप चीनी जाएगी इसके अंदर और 2 बड़े चम्मच हनी के जाएंगे। तो सबसे पहले अभी हम अपनी लौंगों का, क्योंकि मेरे पास पाउडर नहीं है, हम लौंगों का पाउडर बना लेंगे और इसको हम पहले, ताकि इसके बाद हम अपनी अदरक डाल के अदरक कूटेंगे। I love this job. ये लौंगों का हमने पाउडर तैयार कर लिया। अब इसी खरर में हम ये अपनी अदरक डाल के इसको हम कुचला करेंगे, इसका जैसे कुचल लेंगे इसको, अच्छा सा पेस्ट बना देंगे। ये देखें अदरक को हमने बिल्कुल ये पेस्ट टाइप का ही बन जाता है, ये बना लिया। इसमें बस जड़ें होती हैं तो ये थोड़ा सा इस तरह बिखरा बिखरा से लग रहा है, वरना ये जो है आप एक बात और बतानी थी कि जब भी ये आप बनाएं इसको तो ये अदरक ताज़ी ही आप इसको जो कूटने का काम है वो आप खरड़ में कर लें, आप कुंडी सोटे में, आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो आप उसमें कर लें और जो है, लेकिन ताज़ी कीजिएगा, आप पहले से बना के इसको करके ना रखें। अब हमने इसको पकाना है। सबसे पहले हम अपनी अदरक इसमें डाल देंगे और इसमें अपनी चीनी डालेंगे। 1 कप चीनी है तो हम 1 कप ही पानी ऐड करेंगे इसके अंदर। इसको अब हमने पकाना है अच्छा सा। थोड़ा सा ये चीनी घुल जाए तो फिर हम इसमें अपना नींबू ऐड करेंगे और हनी भी साथ ही ऐड करेंगे और लौंग भी, और फिर इसको पकाना है हमने इतनी देर कि ये शीरा, मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह पता चलेगा कि ये अब पक चुका है। ये इसमें हमने अपनी लौंगों का पाउडर डाल दिया है। अब हम अपना नींबू डालेंगे इसके अंदर। नींबू अगर बड़ा हो तो हाफ कर लिएगा, मेरे पास छोटा नींबू है तो मैं पूरा डाल रही हूँ। इसके साथ इसमें 2 चम्मच हम हनी के डालेंगे। ये 2 चम्मच हनी के, और हमने इसको अभी पकने देना है। ये देखिए, इसको हमें पकाते हुए हमने इसका, चीनी ने जो अपना पानी छोड़ा था, अदरक ने, सब चीज़ों ने जो पानी छोड़ा था उसको अच्छा सा खुश करना है। और ये हमें किस तरह पता चलेगा कि ये जमने के काबिल हो गई है, तो ये मैंने एक अपनी प्याली में ठंडा पानी लिया है, उसके अंदर हम इसको डाल के चेक करेंगे। ये हमने इसमें डाली और उंगली की मदद से हम इसको देखेंगे कि ये सिमट रही है। ये देखें, ये सिमट के ये आपको अगर साफ नज़र आ रही हो तो ये मेरे देखें सिमट के हाथ में आ गई है। ये तो इसका मतलब है कि ये अब जमने के काबिल हो गई है। तो हम इसको अब फ्रेम बंद करके इसको बटर पेपर पे चम्मच की मदद से हम इसकी शेप देके हम इसको जमाने रखेंगे। ये अब हम गोलियों को जमाएंगे। ये देखिए, चम्मच की मदद से हम छोटी छोटी इसमें डाल के ये इस तरह हम इसको जमा लेंगे। और मैंने ये बताना था कि अदरक, जैसे कि बिलफर्ज मेरी भी खरड़ छोटी थी और अदरक ज़्यादा थी तो 5 पीस जो है वो साबुत आ गए थे। तो अगर ऐसा कुछ हो तो मैंने भी ब्लेंडर में डाल के इसको एक
ब्लेंडर में एक हल्का सा उसको ब्लेंड कर लिए, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। ये बहुत सेहतमंद चीज़ बच्चों के लिए है। जो बाज़ार की हम लेते हैं उसमें बहुत सी ऐसी होती है जो नुकसानदेह भी हैं, और ये घर की बनी हुई बहुत बेहतरीन रहती है। आजकल हमारे यहाँ भी सबको गले खराब, खांसी चल रही है। ये हमारी अब ठंडे हो गए हैं सारी, लेकिन ये हमसे गलती हुई है कि हमने इसमें आइसिंग शुगर नीचे नहीं फैलाई, ये पेपर के साथ चिपक रहे, तो थोड़े से सख्त हाथ से ये निकालने के बाद हम इसको इसकी शेप भी सही से कर रहे हैं। और हम इसको आइसिंग शुगर में डाल रहे हैं। इसको आइसिंग शुगर में लगा के इसको, क्योंकि हमने इसमें रखना है इसको अपने जार में, तो ये इसकी शेप भी अच्छी हो गई है इस तरह। और ये हमारी बिल्कुल रेडी है। इसको अच्छी सी आइसिंग शुगर जैसे मैंने बताया आपको लगा के रखेंगे तो ये अच्छी चलेगी। इसमें नमी नहीं होनी चाहिए, उस जार में रखिएगा आप जिसमें नमी ना हो, और बस इसको आप चलाएं, लंबे अरसे तक चल सकती हैं। ये तकरीबन 2 महीने तो आराम से गुजार देंगे आपके। और बस उम्मीद है मुझे आपको पसंद आई होगी। अदरक और लौंग जो है वैसे भी बहुत खांसी के लिए बहुत अच्छी चीज़ होती है, और ये मीठी भी बनती है तो बच्चों को पसंद आती हैं, आराम से खाते हैं बच्चे। So sweet. The honey flavor is stunning. उम्मीद है बस आप लोगों को पसंद आएंगी। बस मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।